नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम विवेक है। दोस्तों, जो आज की वीडियो है मेरे उन सब्सक्राइबर के लिए है जो हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं। उन्होंने मुझे कई बार कमेंट करके कहा कि सर किस प्रकार से हम अपनी हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जिस पर जाकर आप ऑनलाइन टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो बिल्कुल आसानी से। दोस्तों, इस वेबसाइट का यूज अधिकतर सरकारी एग्जाम में भी किया जा रहा है। दोस्तों, अभी हाल ही में यूपी पुलिस में कंप्यूटर ऑपरेटर का जो टाइपिंग टेस्ट था वो दोस्तों इसी वेबसाइट पर लिया गया था। इससे पहले दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई थी जिसमें जो टाइपिंग टेस्ट लिया गया था वो इसी वेबसाइट पर लिया गया था। दोस्तों, आगे मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस प्रकार से आप इस वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं और किस प्रकार से ये आपकी स्पीड बढ़ाने में मदद करती है। तो दोस्तों, ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहें। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और उसके सामने वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई नई वीडियो डालूं आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों, जिस वेबसाइट के बारे में आज हम बात करने वाले हैं उसका नाम है typingwala.com। डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट का लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर इसे ओपन कर सकते हैं। कुछ दोस्तों को इस वेबसाइट के बारे में पता भी होगा। दोस्तों, जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिख जाता है। यहाँ पर दोस्तों टाइपिंग के कई तरह के ऑप्शन हमें दिखाई जाते हैं। आप लॉगिन कर भी सकते हैं, नहीं भी इसकी कोई आवश्यकता वैसे नहीं पड़ती है। दोस्तों, यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है टाइपिंग टेस्ट का है। इसमें 200 वर्ड की हम टाइपिंग कर सकते हैं। फिर एडवांस टेस्ट है, इसमें 1000 वर्ड की कर सकते हैं। अन्य तरह के दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर जो पैराग्राफ टेस्ट है इस पर क्लिक करके टाइपिंग करके आपको बताता हूँ किस प्रकार से यहाँ टाइपिंग की प्रैक्टिस की जाती है। दोस्तों, आपको यहाँ पर पैराग्राफ टेस्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, कुछ समय लगता है, आगे प्रोसेसिंग में टाइम लग जाता है। दोस्तों, टाइपिंग सीखना तो काफ़ी आसान हो जाता है, मगर दोस्तों जो कठिन कार्य होता है वो हमारी स्पीड बढ़ाना हो जाता है। दोस्तों, ये वेबसाइट हमें मदद करेगी टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने में। यहाँ जाकर हम आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस फिर से आपके सामने ओपन हो जाएगा। मैं इसे समझा देता हूँ किस प्रकार से ये वर्क करता है। दोस्तों, जितने भी हम यहाँ पर वर्ड टाइप करेंगे वह यहाँ पर आ जाएंगे। हमारी स्पीड भी हाथों हाथ सामने ही आती रहेगी। फिर एक्यूरेंसी भी बता देगा दोस्तों, हमें स्पीड भी बताता रहेगा। लैंग्वेज दोस्तों, अगर हम इंग्लिश ही करना चाहते हैं यहाँ पर इंग्लिश ही सेलेक्ट करना देता है। डिफॉल्ट में इंग्लिश ही आती है। अगर दोस्तों आप यहाँ पर हिंदी की भी करना चाहते हैं प्रैक्टिस तो आसानी की हिंदी की भी कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कुर्तीदेव का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप मंगल पर करते हैं तो मंगल का ही मिल जाएगा। आपको रेमिल्टन गेल पर करते हैं तो गेल पर भी मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप इस पैराग्राफ पर नहीं करना चाहते हैं यहाँ पर जाकर पैराग्राफ को भी चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर कई तरह के 3-4 ऑप्शन है। यहाँ पर जाकर कोई सा भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आप देखते हैं दोस्तों यहाँ पर टाइमिंग का भी ऑप्शन है। अगर आप जितनी मर्जी चाहे वहाँ तक की टाइमिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं 1 मिनट सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप जितनी मर्जी चाहे यहाँ पर सेलेक्ट करके टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों, आप टाइमिंग सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपना कर्सर जब आ जाएगा आपका, जो पहले अक्सर टाइप करेंगे वहाँ से आपकी टाइमिंग शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, मैं आपको 1 मिनट की टाइपिंग करके दिखा देता हूँ किस तरह से आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है। दोस्तों, आप जैसे ही 1 मिनट हमारा पूरा हो जाएगा हमारे सामने हमारा टेक्स्ट एडिटर सामने आ जाता है। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आपको स्पीड दिखाई देगी। यहाँ पर दोस्तों 59 वर्ड पर मिनट की मेरी स्पीड आ चुकी है। एक्यूरेंसी की बात करें दोस्तों, यहाँ पर 95% की एक्यूरेंसी है। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर आपका रिजल्ट सामने शो हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों टोटल वर्ड जो है 54 मैंने टाइप किए हैं, जिसमें से 51 मैंने सही टाइप किए हैं, 3 इनकरेक्ट वर्ड टाइप किए हैं। स्पीड दोस्तों आपके सामने आ चुकी है। इस प्रकार से यहाँ पर आप टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो अब हमने इंग्लिश की कर चुके हैं। अब दोस्तों हिंदी की प्रैक्टिस करके मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से आपको यहाँ पर हिंदी की प्रैक्टिस कर लेनी है। तो दोस्तों, अब हिंदी की टाइपिंग प्रैक्टिस करने के लिए आपको बैक आ जाना है। दोस्तों, जहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट था वहाँ पर आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, आप जैसे ही सेलेक्ट करेंगे दोस्तों, मुझे हिंदी में मंगल पर आती है तो इसलिए मैं मंगल यहाँ पर सेलेक्ट
कर लेता हूँ। जैसे ही आप मंगल पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जो आपका पैराग्राफ है वो हिंदी में आ जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर पैराग्राफ को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर इस प्रकार का पैराग्राफ आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप क्रांति का मतलब कई तरह के पैराग्राफ आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। मैं कोई सा भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ भारतीय बैंकिंग सिस्टम की हालत पर पैराग्राफ लिखा हुआ है, यहाँ पर मैं उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। टाइपिंग का दोस्तों कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसे इंग्लिश की थी उसी तरह से हम हिंदी की यहाँ पर कर सकते हैं। दोस्तों पहले से आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 मिनट सेलेक्ट है। मैं 1 मिनट की टाइपिंग करके आपको दिखा देता हूँ हिंदी में भी किस प्रकार से आपको हिंदी में टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों आप जैसे इस टाइपिंग रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है, टाइपिंग पूरी हो चुकी है हमारी। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो स्पीड है 48 बार पर मिनट की आई है। एक्यूरेंसी दोस्तों जो है 92% आई है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं दोस्तों, मैंने टोटल वर्ड्स 47 टाइप किए हैं, जिसमें से 43 करेक्ट टाइप किए हैं। इनकरेक्ट जो है दोस्तों 4 किए हैं मैंने। दोस्तों इंग्लिश के मुकाबले काफ़ी कम आई है। दोस्तों आप देख सकते हैं जो क्योंकि हम हिंदी में टाइपिंग करते हैं थोड़ा डिफिकल्ट होती है इंग्लिश के मुकाबले। तो दोस्तों इस प्रकार से भी आप यहाँ पर हिंदी की टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो के माध्यम से जान चुके होंगे कि किस प्रकार से typingwala.com पर हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग की प्रैक्टिस की जाती है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर इसी प्रकार की टाइपिंग की वीडियो और चाहते हैं तो मुझे कमेंट में जरूर बताना कि किस प्रकार से मैं आपकी टाइपिंग में मदद कर सकता हूं। और दोस्तों मुझे जरूर बताना कि आपकी टाइपिंग की स्पीड हिंदी और इंग्लिश में कितनी है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका अभी भी कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर ले, जरूर कर लें। इससे पहले भी दोस्तों मैंने टाइपिंग की 2 से 3 वीडियो बनाई हुई है। डिस्क्रिप्शन में मैंने उन वीडियो का लिंक दे दिया है, या ऊपर आई बटन में जाकर आपको उन वीडियो का लिंक मिल जाएगा। इसमें मैंने बताया था किस प्रकार से आपको टाइपिंग के समय बैठना होता है, किस प्रकार से आपको की को प्रेस करना होता है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।